हेलो व्यूअर्स, आप देख रहे हैं टेक बाइट चैनल। और आज मैं एक जेब्रोनिक्स का कीबोर्ड के बारे में बताऊंगा। देखिए, कीबोर्ड का फीचर्स लिखा है। ये जेब्रोनिक्स का RGB कीबोर्ड, इसका मतलब इसके अंदर से लाइट दिखेगा आपको। मैं इसको अनबॉक्सिंग करता हूँ। छोटा सा वीडियो है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। देखिए, मैं ये अमेजोन से ख़रीदा। सब फीचर्स इसमें बॉक्स में लिखा है। और इसका जो वायर दिया है ये USB कीबोर्ड है। जो वायर दिया है वायर बहुत ही मोटा सा है। ये सम मैनुअल है। और ये जो कीबोर्ड जेब्रोनिक्स का RGB का कीबोर्ड, इसको मुझे पड़ा था 3479 रुपीज़। देखिए, बहुत ही अच्छा सा पैक किया है और ये बहुत भारी भी है। और इसका अंदर कीबोर्ड का हर की का अंदर LED लाइट है। डिफरेंट टाइप्स ऑफ LED लाइट आप देख सकते हैं इस वीडियो में। अगर आपको इस तरह का कीबोर्ड पसंद है तो आप ले सकते हो। बहुत ही अच्छा लाइटिंग होगा। मैं अब ये लाइटिंग दिखाऊंगा नहीं, क्योंकि मैं कंप्यूटर से कनेक्ट नहीं किया है। और इसका ये देखिए हुआ है, बहुत ही मोटा सा वायर है। और इसका हर की के पीछे एक LED लाइट है। तो अगर वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक करना, मेरे चैनल टेक बाइट सब्सक्राइब करना। नमस्कार।